दोस्तों आज राजू भाई आए हैं और बहुत दिनों बाद आए हैं। वैसे रेगुलर फोन लेते हैं पर अब 2-3 महीने बाद आए हैं और वीवो का Y18i दिलाया है भाई साहब को। तो आप देख सकते हो काफी बजट सेगमेंट में काफी अच्छा फोन है, काफी खूबसूरत फोन है, कलर भी काफी प्यारा लग रहा है। कैसा लगा फोन आपको? सही लग रहा है डिजाइन? अच्छा वीवो कंपनी पसंद है? नहीं पसंद है। सबसे ज्यादा कौन सी कंपनी पसंद है? वीवो चलाते हैं। भाई साहब वीवो ही चलाते हैं ये भी भाई साहब, ये तो दीवाने हैं वीवो के अलावा दूसरी कोई कंपनी नहीं लेते राजू भाई हमारे। तो चिंटू मुखिया जी आए 1 साल बाद पूरे। थैंक यू लीजिए भाई। तो भैया कैसा लगा आपको फोन? अच्छा लगा। दिखाओ एक बार फ्रंट से।